जी, इस टाइम हम मौजूद हैं अपना DHL राया में। तो यहाँ का जो व्यू है वो आप देख सकते हैं कि किस कदर यहाँ पे बारिश हो रही है और एकदम जो है ठंडा माहौल हुआ है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि यहाँ पे लड़कियाँ खड़ी हुई हैं, ये तस्वीरें बना रही हैं। कोई किसी का यहाँ पे लेना देना नहीं है, सब अपनी मस्ती में मगन हैं। और मैं भी जो है यहाँ पे अपने सीनियर के साथ आया हुआ हूँ। ये इधर खड़े हुए हैं जवाद साहब, और ये इधर का व्यू देखें।